वो खुजाने बीच में लग गए तो वो रोकेंगे फिर? वो मिस्टर कोई नहीं बीन, रुकेगा। मिस्टर बीन का अगर गैग आ था गई ना। उस टाइम खुजली या छींक आ गई, गाते गाते अगर आ जाए, सोचो कैसे करेंगे। जो भोपू बजाता है वो, ऐसे करना पड़ेगा। वो जो भोपू बजाते हैं बड़े वाला, उसके टाइम पे तो वाट लग जाती होगी। और मैंने बजाती थी, मैं स्कूल में अपने बजाती थी सूज़ोफोन, इतना बड़ा अरे बाप रे, स्कूल में बजाती थी। अरे वो हाथी की सूंड जैसा। हाँ वो एकदम नीचे को। हाथी की सूंड जैसा नहीं होता वो। वैसे वो होता नहीं हाथी की सूंड लपेटा हुआ आपको, ऐसा होता ना अंदर उसके घुस के इधर से होता है वो।